तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ कि अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, फटाक से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे होने वाला एक धमाकेदार अनबॉक्सिंग, जहाँ पर एक आसूस का डिवाइस है और इसका जो मॉडल नंबर है जेनफोन लाइट L1। जहाँ पर ये आपको मुझे जो है मिला फ्लिपकार्ट की तरफ से 4,999 रुपये यानी 5,000 रुपये। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि 5,000 रुपये में ऐसी फीचर्स वाला कोई भी डिवाइस, कोई भी कंपनी, इंटेक्स, लाभा या माइक्रोमैक्स या रेडमी हो, कोई भी ऐसी जो है कम दामों में ऐसी जो है फीचर्स आपको नहीं देगा। तो पहले तो मैं इस फ़ोन को ओपन करने के पहले इस बिल को आपको दिखा देना चाहता हूँ कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको शायद दिखा पा रहा हूँ, 4,999 रुपये इसका प्राइस है। और मैं आपको जो है इस वीडियो को ओपन करने से पहले मैं आपको वीडियो क्लिप दिखाना चाहता हूँ जो मैंने फ्लिपकार्ट से परचेस किया। तो आप वहाँ पे जो है पहले उसको देख लीजिएगा। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं मैंने इस फ़ोन को जो है 5,000 रुपये में परचेस किया। तो इस बॉक्स को ओपन करने से पहले कुछ हाईलाइट जो है इस बॉक्स के ऊपर मैं देख लेता हूँ। तो यहाँ पे जेनफोन लाइट L1 जो इसका मॉडल नंबर है और 4G वोल्टी जो कि इसमें सपोर्टेड है 4G वोल्टी। तो पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे IMEI नंबर यहाँ पे जो है आप थोड़ा दिख सकते हैं यहाँ पर। तो सिंपली इस बॉक्स को जो मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर है डिवाइस और ये रहा हमारा जो है डिवाइस। तो इस फ़ोन को रखते हैं साइड और यहाँ पे देखते हैं जो बॉक्स के अंदर क्या क्या दे। तो बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी हेडफोन वगैरह नहीं है। यहाँ पे एक USB केबल है और यहाँ पे एक जो है चार्जर का हेड दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको साइड कर रखते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है डिवाइस आपको मिलेगा ऐसे तरह, ऐसे। तो शायद आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है मोबाइल पे शूट कर रहा हूँ तो आपको जो थोड़ा दिक्कत आ रही है मुझे पता है। तो आप देख सकते हैं यह जो मैं स्पेसिफिकेशन जो है मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। ये जो है आपको 2 GB रैम पर मिलेगा। 2 GB रैम इसमें इंसर्टेड हुए हैं और 16 GB रोम इसमें जो है आप यूज़ कर सकते हैं। 16 GB रोम इसमें इंसर्टेड है। और आपको जो है ये फ्रंट का जो कैमरा है वो 5 मेगापिक्सल का है और बैक का जो कैमरा है वो 30 मेगापिक्सल का है। तो 3 GB यहाँ पे, सॉरी, 3,000 मेगाहर्ट्ज का बैटरी है। यहाँ पे 3,000 मेगाहर्ट्ज का बैटरी आपको देखने को मिलेगा। और ये जो डिस्प्ले आपको देख सकते हैं 5.5 इंच का HD फुल HD डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। प्रोसेसर की बात करते हैं तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन 430 का प्रोसेसर यहाँ पे आपको मिलेगा, जहाँ पर एक अच्छा खासा प्रोसेसर माना जाता है। और फ़ोन बहुत ही स्टाइलिश है, यहाँ पे बहुत स्लिम आपको दिख सकते हैं, बहुत ही स्लिम और बहुत ही लाइट वेट है। तो आप बहुत ही कमाल की एक डिवाइस 5,000 रुपये में आपको मिल जाएगा। तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो इसको ज़रूर जो है परचेस कीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका परचेस लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ पे आप जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। तो आप थोड़ा सा जो है मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये जो है इसका इंटरफेस है, ठीक है। तो आप शायद दिख पा रहे हैं। तो नॉर्मली मैं इसका कैमरा, तो फ्रेंड नॉर्मली इसका मैं कैमरा को ओपन करता हूँ और यहाँ पे ये जो है मैंने इसको कैप्चर करूँगा अब। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 13 मेगापिक्सल का कैमरा है और फोटो भी काफ़ी जो है क्यूट आ रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये रहा डिवाइस। 5,000 रुपये के अंदर आपको जो है इस डिवाइस को मिलेगा। तो ये बहुत ही, मैंने इंटरनेट पर पूरी तरह जो है रिसर्च किया तो इस प्राइस पर आपको इससे अच्छा फ़ोन हो ही नहीं सकता। तो आप यहाँ पे आप अगर आपका बजट 5,000 के आसपास है तो यहाँ पे आप इस फ़ोन को परचेस ज़रूर कर सकते हैं। तो यार, वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं रेगुलरली ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहूँगा इस चैनल पर। तब तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।